क्या तुमने सोचा कि कभी कभी हमारी हड्डियों में से चटकने की आवाज क्यों आती है और ये पट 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 फटाके क्यों फूटते हैं? तो देखो, हमारी हड्डियों में जो जॉइंट्स होते हैं, इन जॉइंट्स के बीच में एक चिकना सा लिक्विड होता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इस लिक्विड का काम है हमारी हड्डियों को आराम से मूव करवाना और हड्डियों को आपस में टकराने से रोकना। लेकिन होता क्या है कि जब हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या फिर हड्डियों को ऐसे मरोड़ते हैं तो इन जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है उसमें छोटे छोटे एयर बबल्स बन जाते हैं और जब वो बबल्स फूटे हैं तब पटपट वाली आवाज आती है। लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि अरे बेटा ज्यादा हड्डियां मत चटकाओ वरना अर्थराइटिस हो जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, बिंदास होके चटकाओ। मम्मी मम्मी गर्दन अटकी, मम्मी मम्मी।